मणिपाल यूनिवर्सिटी को इंजीनियरिंग के कॉलेज में एक अलग नजरिए से देखा जाता है। इसके क्या प्लेसमेंट है, कट ऑफ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सबसे इम्पोर्टेंट इसके ग्लोबल प्रोग्राम के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज डू हिट द बेल आइकन टू नेवर मिस एनी अपडेट फ्रॉम आवर यूट्यूब चैनल। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम कशिश खैर है और आज का वीडियो माहे मणिपाल यूनिवर्सिटी के बारे में है। तो माहे मणिपाल यूनिवर्सिटी 1953 में एस्टैब्लिश हुई थी। ये एक प्राइवेट कॉलेज है। बात कर ली जाए एक्रेडिटेशन और रैंकिंग की तो यूजीसी रिकॉग्नाइज्ड नैक एक्रेडिट रैंक 15 बाय एनआईआरएफ इन 2021, रैंक 3 फॉर प्राइवेट इंजीनियरिंग बाय इंडिया टुडे इन 2021 एंड रैंक 4 फॉर प्राइवेट इंजीनियरिंग बाय द वीक इन इंडिया इन 2021। तो ये थी इसकी रैंकिंग। तो चलिए बात कर लेते हैं हमारे उस टॉपिक के बारे में जो माहे मणिपाल को स्पेशल बनाता है। व्हाट इज ग्लोबल इंजीनियरिंग प्रोग्राम? आखिर ये ग्लोबल इंजीनियरिंग प्रोग्राम क्या है? तो इट इज अ यूनिक ट्रांसफर प्रोग्राम जो कि इंट्रोड्यूस हुआ था इन द ईयर 1994 कॉल्ड ICAS, वेयर द स्टूडेंट्स स्पेंड द फर्स्ट 2 years इन मणिपाल एंड फॉलोइंग 2 years इन द यूनिवर्सिटी ऑफ देयर चॉइसेस इन अब्रॉड। यानी कि कॉलेज के स्टार्टिंग के 2 साल मणिपाल में और बाकी के 2 साल अब्रॉड में, वो भी आपके पसंद के कॉलेज में। मेनली ये प्रोग्राम फोकस करता है इंजीनियरिंग पर और मणिपाल प्रोवाइड करता है वेरियस कॉलेजेस फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्रीज। फीचर्ड यूनिवर्सिटीज की बात की जाए तो इसका टाई अप 100+ यूनिवर्सिटीज से है और ये कॉलेज आपको क्रेडिट अरेंजमेंट्स ऑफ अप टू 100 points भी अवेलेबल कराता है इन प्रेस्टिजियस फॉरेन यूनिवर्सिटीज लाइक यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया, डीकन यूनिवर्सिटी, क्वींस यूनिवर्सिटी एक्सेट्रा इन डिफरेंट कंट्रीज। एंड इफ यू विल चूज USA, you will be given an option of 57 different universities and you will be provided with 2 years of work visa. और उसके अलावा भी you have a choices of the countries like UK, Australia, Canada, Malaysia, Germany, Ireland, France, Netherlands, etc. Moving on to the courses and fee structure of Mahe Manipal. Fees of first 2 year in Manipal is 9 lakh and fees of last 2 years in abroad is up to $40,000 to $100,000 depending upon the university of your choice. Courses की बात की जाए तो it offers engineering in 7 fields. Aeronautical, Aviation, Chemical, Civil, Computer Science Engineering, Electrical, Electronics, Mechanical and Mechatronics. और एक जरूरी बात, students opting for Aerospace, Aviation, Aeronautical streams only can take transfer credit after the first year of their college. All the other students are required to complete 2 years of study at ICAS before getting their credit transfer to foreign universities. Now let's talk about the eligibility criteria of this program. सबसे पहले तो it has no entrance test or exam for this program. You have to pass 10+2 with CBSC, ICSC of A levels, IB, HSC, OSSD, American High School Diploma or Equivalent Examinations. Minimum of 60% or C grade in English, Physics, Mathematics with Chemistry or Biology or Computer Science or Biotechnology or Electronics as optional subjects in your 12th standard. Students from non-English medium schools are also eligible to apply in this program and they have to obtain a score of above 90 in their TOEFL exam. Diploma holders like after 10th are not eligible for this program. अब ये देख लेते हैं कि why Manipal, जो कि एक सबसे अहम और important question है यहाँ पर। तो इसके कुछ अच्छे points ये हैं कि it is affordable, like you are saving up to 40% of your money or it provides you with international transfer and international placements also, which will help you to build a strong foundation in your career. And if we talk about the global education standards, because you have studied in 2 different countries, like 2 years in India and 2 years in abroad, you have a very good opportunity to shape your career. And if you have a dream to study in US and settle down there, तो आप यहाँ पर इसके programs पर apply कर सकते हैं क्योंकि इसके tie-ups बहुत सारी countries से हैं जो कि आपके career को shape करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो ये थी आज की video। अगर आपको माही मणिपाल से related और भी questions या queries हैं तो आप हमें स्क्रीन पर दिखे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। काउंसलिंग एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो इस वीडियो में हमने ज्यादा से ज्यादा इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। अगर इन केस मुझसे कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस हो गई हो तो प्लीज आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तब तक के लिए प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।